हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग जूनियर असिस्टेंट की जो 3284 जूनियर असिस्टेंट का जो अभी 1 फरवरी को एग्ज़ाम हुआ था उसकी टाइपिंग के बारे में बताने जा रहे हैं। अभी हाल ही में 5512 की दिसंबर में जो टाइपिंग हुई थी उसमें जो ये ए आर का जो ए आर टाइपिंग प्लेटफॉर्म सॉफ्टवेयर है, इसने बच्चों को काफ़ी मदद करी थी। तो इसी पर देखते हैं कि हम लोग इंग्लिश और हिंदी दोनों की टाइपिंग करेंगे। आपकी टाइपिंग 2 से 3 महीने में हो सकती है और इस बार टाइपिंग थोड़ा हार्ड हो सकती है क्योंकि काफ़ी बच्चे 5512 में जो बाहर हो चुके हैं वो 3284 में ज़रूर सिलेक्टेड होंगे। तो वो टाइपिंग में लगे हुए हैं। तो आप लोग भी देख लीजिए किस तरीके से टाइपिंग का इंटरफेस आता है और किस तरीके से हमको इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग पास करनी है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, डू सब्सक्राइब द चैनल। तो चलिए, यहाँ पर हमने ए आर टाइपिंग को लॉग इन कर लिया है। सबसे पहले इंग्लिश और हिंदी दोनों आता है, तो सबसे पहले हम लोग इंग्लिश लेंगे। आप इंग्लिश लेने के बाद क्लिक स्पेशल पैसेज आएगा, उसको क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर सिलेक्ट लैंग्वेज इंग्लिश करके डेट के हिसाब से भी ले लेते हैं। स्पेशल पैसेज ले लेते हैं, इंग्लिश ले लेते हैं। फिलहाल यहाँ पे बेसिक, इजी, मीडियम, हार्ड है। आप लोग को जो चुनना है इजी चुन लीजिए, बेसिक मीडियम चुन लीजिए, हार्ड चुन लीजिए। तो मैं हार्ड चुनूंगा ताकि आपको दिखाऊं कि किस तरीके से हार्ड पैसेज को भी आराम से आदमी पास कर सकता है। तो इनमें से कोई भी एक पैसेज ले लेते हैं। तो चलिए इस पैसेज को ले लेते हैं और यहाँ पर स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करते हैं। जैसे स्टार्ट टाइपिंग करते हैं तो देखिए टाइमर स्टार्ट हो जाता है। तो हम लोग वेट ना करते हुए स्टार्ट कर देते हैं इसको। yes.
और आपको एक स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, अगर लास्ट वाला वर्ड आ जाए तो वहीं पे अपना माउस छोड़ दीजिए, क्योंकि वो अगर गलती में आ जाएगा TABILIT तो वहां पे आप सीधे सीधे बाहर हो जाएंगे, इसलिए वो छोड़ देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वालिफाइड आया है। स्पीड तो वैसे थोड़ी हार्ड में कम ही आती है, 37 आई है 936 के हिसाब से, 800। चलिए अब वीडियो को बड़ी ना करते हुए इसको छोटा करते हैं, काटते हैं, और हम लोग ऑल टाइपिंग एग्जाम में जाते हैं, फिर यूपिटर प्लस सिलेक्ट करते हैं, हिंदी सिलेक्ट करते हैं, और चलिए हिंदी को भी कर जाते हैं। हिंदी यहाँ पे हमने मंगल चुनिए, जो आपको आती हो। हार्ड चल लो तो इस बार भी हार्ड ही लेता हूँ, जो होगा देखा जाएगा। गांधी जी का ग्राम स्वराज फिर भाग एक्सप्रेस, चलो पहले ही वाला ले लेते हैं। तो जैसे ही स्टार्ट टाइपिंग करूंगा वैसे ही टाइमर स्टार्ट हो जाता है, तो इसलिए आप लोग जैसे ही आई कंफर्म पे क्लिक करेंगे वहां पे ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। तो ज़्यादा तुरंत देखिए टाइपिंग ना करिए, क्योंकि हड़बड़ाने में शुरुआत के अगर शब्द गलत हो गए तो आपका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, स्टार्ट टाइपिंग पे जैसे ही क्लिक करना है, थोड़ी देर देखना है, टाइमर को देखना है बस कि हाँ चलो चालू हो गया आपका। माँ आपको सर, मतलब हिंदी की स्पीड थोड़ी महात्मा गांधी ने भी, देखिए हार्ड पैसेज है, क्योंकि इसमें देखिए देखिए छोटा शब्द आप गलत कर दीजिए जूनियर सिस्टर में, ये फायदा है, पर बड़ा शब्द को गलत कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। सु स प प ट मत था कि उनका जीवन ही उनके विचारों का जीवंत प्रतिबिंब है, के लिए जीवन का अर्थ केवल अस्तित्व नहीं। अगर हाईलाइट हटा दिया जाएगा तो इस बार बहुत अच्छे फेल हो जाएंगे, देख लीजिएगा। तो इसलिए हाईलाइट के चक्कर में ना रहें, अभी हाईलाइट है।
यहाँ देखिए 26 आई। हिंदी की स्पीड में मेरी थोड़ी सी लो है, तब भी हम क्वालिफाई हो गए। तो इस तरीके से आपको, ये हार्ड पैसेज था। अब मीडियम पे आपको दिखा देते हैं, एक बार हिंदी का मीडियम भी दिखा देते हैं। हार्ड पैसेज में अगर आपको दिक्कत आती, बच्चे कहेंगे हार्ड पैसेज सर फेल हो जा रहे हैं, तो क्या करना है। हार्ड पैसेज में अगर आप फेल हो जा रहे हैं तो यूपी ट्रिपल एस सी में जाइए, फिर इसमें जाइए और शुरुआत करिए आप लोकल पैसेज, जो इजी पैसेज। तो यहाँ पे हिंदी में गए, अब यहाँ पे हम इजी लगा लेते हैं। ठीक है, हार्ड पैसेज हो गया, अब इजी पैसेज लगा दिया। इजी पैसेज में कोई भी ले लीजिए कहानी, उनकी कहानी तो इजी, वैसे वहाँ आता इजी ही है। अब इजी को देख लेते हैं। नील जल पटल की दीवारों, अगर आप तेज बैक स्पेस चला लेते हैं तब तो ये, अगर कोई शब्द गलत हो जाए तो उसको बिगाड़े, नहीं तो आगे बढ़ जाए, क्योंकि इसकी भी चलाने की एक प्रक्रिया है। इसमें भी थोड़े कठिन शब्द आए हैं, इजी वाला नहीं लगा।
माय गॉड, नॉट क्वालिफाई आ रहा है, क्या हो गया? चलिए फिर से एक बार एक और देखते हैं क्या हो गया, दिक्कत हो गई कुछ। अभी कौन सा मैंने किया था? तारा और किरण। फिर से स्टार्ट करते हैं। नील।
देखिए यहाँ 27 की स्पीड आई, अब के क्वालिफाई हो गए। कुछ स्पीड की दिक्कत है, देखिए जब बातचीत करेंगे तो आपकी कोई स्पीड नहीं आएगी, तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इसको क्वालिफाई कर लिया है। चलिए एक पैसेज हम लोग इंग्लिश का भी लगा लेते हैं, और टाइपिंग एग्जाम में आते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी में आते हैं, इंग्लिश में आते हैं। अभी हमने हार्ड पैसे लगाया था, अब देखते हैं इजी पैसे लगाए, इजी पैसे लगाए। जो
यहाँ पे देखिए 38 की स्पीड आई है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे क्वालिफाई हो जाएंगे। गलती नहीं करनी है। यहाँ पे देखिए एक चीज मैंने आपको बताना चाहता हूँ, जब कोई जैसे वर्ड गलत हो जाए और आप जैसे मान लो ये यूजली गलत हो जाए और आप यहाँ विद पे पहुंच गए हैं, तब तो यूजली पे नहीं आ पाएंगे। पर अगर अलाइंड गलत हो गया है, आप विद पे पहुंच गए हैं, आई भी लिख दिया, तो पूरा विद बिगाड़ के आप अलाइन को सही कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपनी गलती बचा सकते हैं। कम गलती करेंगे तो ऑटोमेटिक आप पास ही हो जाएंगे। और इसमें क्या है कि ना बस पास करना, स्पीड का कोई खेल नहीं है। मिस्टेक कम करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। वीडियो अच्छी लगी चैनल को लाइक सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।